डिस्क स्लिप है इनकी, 2 L45 और L5S1, और इनको कमर के अंदर शदीद दर्द है। जी जनाब। हाँ जी जवान हुए हैं कि नहीं? कुछ कमी आ रही है वैसे हमारी पहले? आप बिल्कुल, आप तो बहुत नॉर्मल रूटीन है, मतलब कि बेहतर है बहुत से पहले से। अस्सलाम वालेकुम जी। ये जो हमारे पास पेशेंट है इनका नाम है मुख्तार अहमद। इनको MRI के मुताबिक डिस्क स्लिप है इनकी, 2 L45 और L5S1, और इनको कमर के अंदर शदीद दर्द है। पुलिस में ये कांस्टेबल हैं और हमारे पास ये साहिवाल से तशरीफ़ लाए हैं। तो हम इनको एडजस्ट करते हैं और फिर देखते हैं कि इनकी तबीयत कैसी रहती है। उल्टा लेते हैं जनाब। चलो ठीक है, कंधे रिलैक्स, कंधे ढीले। सीधा लेटेंगे, फिर उनको देखना कहाँ खिंचाव कहाँ तक आया, नीचे तक आया, नीचे तक। हाँ, और ये भी ताकत से आपस में जोड़े, मेरी तरफ कर बस, ये वाली टांग सीधी, सांस बाहर, कंधा ढीला, कंधा ढीला। जी जनाब। हाँ जी जवान हुए हैं कि नहीं? हो गए जवान। थोड़ा सा जरा चल के देखें कमर के अंदर अकड़ाव कैसे है, पहले से कहीं बड़ा तो नहीं था? ठीक है, ओके। दर्द में कुछ कमी आ रही है वैसे और हमारी पहले? आप बिल्कुल, आप तो बहुत नॉर्मल रूटीन है, मतलब कि बेहतर है बहुत से पहले से। हाँ जी अच्छा, अब एक तो आपको जो वर्जिशें सिखाई हैं अंदर, हाँ जी वो वाली वर्जिशें आपने लगातार रखनी है ताकि ठीक आपके रीढ़ की हड्डी के पट्टे मजबूत हों। ठीक सर, दूसरे नंबर पे जो परहेज है वो है सोफे पर बैठना सख्ती से मना है। ठीक हो गया, जब बैठेंगे कुर्सी पर बैठेंगे, ठीक हो और जिस गद्दे पे आप सोते हैं वो स्प्रिंग वाला गद्दा ना हो। ठीक हो स्प्रिंग के अलावा कोई गद्दा हो चलेगा। ठीक हो वॉक जितनी ज्यादा करेंगे उतनी बेहतर है, और टकोर इसके भी रोजाना करनी ठीक है। टकोर रोजाना टकोर करनी है। ठीक हो और आपने हमारे पास दोबारा 2 हफ्तों बाद चक्कर लगाना। ठीक है।